चिड़िया सिगरेट के टुकड़े उठाकर अपने घोंसले में जमा करती है क्योंकि सिगरेट में निकोटीन होता है जो कि कीटनाशक की तरह काम करता है, जिससे छोटे कीटाणु घोंसले में पैदा नहीं हो पाते, जिससे घोंसला और बच्चे दोनों ही सलामत रहते हैं। नंबर 2, क्या आपको पता है कि हाथी की आंख बहुत कमजोर होती है, इसलिए वो चलने के लिए अपनी सूंड की मदद लेता है, जिससे हाथी सही रास्ते का अनुमान लगा लेता है। नंबर 3, सैलमेंडर ये एक ऐसा जीव है जो अपने शरीर को दोबारा रीजनरेट कर सकता है। नंबर 4, पानी में रहने वाले सांप सांस लेने के लिए अपनी स्किन का इस्तेमाल करते हैं।